जाने माने अभिनेता कादर खान की हालत क्रिटिकल है। उनके दिमाग ने काम करना बंद कर दिया है, जिसकी वजह से उन्हें बाइपैप वेंटिलेटर पर रखा गया है। बेहतरीन अदाकारी के साथ शानदार डायलॉग लेखन के लिए मशहूर अभिनेता कादर खान की हालत काफी क्रिटिकल है। 81 साल की उम्र में प्रोग्रेसिव सुप्रान्यूक्लियर पल्सी डिसऑर्डर के कारण उनके दिमाग ने काम करना बंद कर दिया है, जिसकी वजह से उन्हें बाइपैप वेंटिलेटर पर रखा गया है। कादर खान कई सालों से कनाडा में अपने बेटे सरफराज और बहू शाइस्ता के साथ रह रहे हैं। आखिरी बार उन्हें 2015 में आई मूवी दिमाग का दही में देखा गया था। 43 साल में लगभग 300 फिल्मों में एक्टिंग और 250 फिल्मों में डायलॉग लिखने वाले कादर खान का कनाडा में इलाज चल रहा है। उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही है, जिसकी वजह से डॉक्टर ने उन्हें बाइपैप वेंटिलेटर पर रखा है। बता दें कि 2017 में कादर खान की घुटने की सर्जरी हुई थी, जिसकी वजह से ज्यादा देर तक चल नहीं पाते थे। कादर खान डरते थे कि वह चलेंगे तो गिर जाएंगे। काफी समय से लगातार उनके स्वास्थ्य में गिरावट हो रही है। बता दें कि पीएसपी एक तरह का असामान्य मस्तिष्क विकार है, जो शरीर की गति, चलने के दौरान बनने वाले संतुलन, बोलने, निगलने, देखने, मनोदशा और व्यवहार के साथ सोच को प्रभावित करता है और व्यक्ति को कमजोर कर देता है। इसकी वजह से दिमाग में नर्व सेल्स भी नष्ट होने लगती है।